जी بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد مع الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم ایک مرتبہ اور باواز بلند ہم سب کے آقا و مولا حضور مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کی دعائیں نشاور کریں بڑے باواز بلند اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد مع وجود کرم حضرت تشریف لائیں اس سے قبل چند باتیں میں آپ کے سامنے گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں جن میں سے پہلی ایک چیز ہے شرک شرک سے متعلق ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے شرک کی تعریف کیا ہے شرک ہے کیا اور اس کی وعید اس کی سزا کیا ہے اسے سماعت کرنا ہے شرک اکبر القبائر یعنی تمام بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ شرک ہے اس کے بارے میں خداوند قدوس نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ بے شک اللہ تبارک و تعالی اسے نہیں بخشے گا جو اس کا کسی کو شریک ٹھہرائے وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ اور شرک کے علاوہ جو گناہ ہے لِمَن يَشَاءُ جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ اور جس کسی نے اللہ کا شریک ٹھہرایا فقد افترا اثما عظیما تو بے شک اس نے بڑے گناہ کا طوفان باندھا اسی طرح ایک دوسری آیت میں ارشاد فرمایا گیا ومن یشرک باللہ اور جس کسی نے اللہ تبارک و تعالی کا کسی کو شریک ٹھہرایا فقد ولا ولا لم بعيدا تو تحقیق وہ دور کی گمراہی میں پڑا اسی طرح شرک کے بارے میں اللہ تعالی کا اعلان ہے کہ وہ اس گناہ کو کبھی بھی نہ بخشے گا باقی شرک کے سوا دوسرے تمام گناہوں کو جس کے لیے وہ چاہے گا بخش دے گا اور مشرک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ضرور جہنم میں جائے گا مشرک کی کوئی عبادت مقبول نہیں بلکہ عمر بھر کی ساری عبادت جو اس نے کیا ایک شرک کی وجہ سے ساری کی ساری عبادت برباد جائے گی آج جیسا کہ سارے ہندوستان میں جو سلسلہ چل رہا ہے گھر لوٹ چلو کے بہانے اور لوگوں کو ارتداد کی طرف لے جایا جا رہا ہے صرف وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے دین سے دور ہو چکے ہیں علمی تعلیمات ہم میں سے نکل چکی ہے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ہم نے جو سینے سے لگایا تھا آج ہم اسے دور کرتے جا رہے ہیں اس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ آج مسلمان کہلانے والا شرک کی طرف جا رہا ہے شرک ایسا سنگین گناہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا لئن اشرکت لیحبطن عملک کہ اے سننے والے اگر تو نے اللہ کا شریک کیا تو ضرور تیرا سب کیا گیا عقارت و برباد جائے گا سب کا سب برباد ہو جائے گا اب اس ضمن میں آئے حدیث مبارکہ بھی سماعت کریں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا کہ انہوں نے
अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कौन सा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक सबसे ज्यादा बड़ा है? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये है कि तुम अल्लाह के लिए कोई शरीक ठहराओ हालांकि उसने तुम्हें पैदा किया। पैदा करने वाली जात वही अल्लाह जल्ला व आला है, उसी ने पैदा किया, मगर इसके बावजूद तुम किसी और को उसका शरीक ठहराओ। इनके अलावा दूसरी बहुत सी आयात और हदीसें भी शिर्क की ममानअत में वारिद हुई है, लिहाजा जहन्नम के अज़ाब से बचने के लिए शिर्क से बचना इंतहाई जरूरी है। और शिर्क से बंदा कब बचेगा, किस तौर पर बचेगा? जब वो सही तौर पर ये जानेगा कि शिर्क होता क्या है, शिर्क कहते किसे हैं। तो आए शिर्क की डेफिनेशन, उसकी तारीफ, उसकी मुराद को सुनते हैं कि शिर्क है क्या, मन मुराद भी शिर्क, शिर्क से मुराद क्या है, शिर्क किसे कहते हैं और शिर्क की हकीकत क्या है। तो इसके बारे में हजरत अल्लामा सादुद्दीन तब्तासानी अलैहि रहमतुल्लाहि वाली ने अपनी किताब शरह अकायद में तहरीर फरमाया कि अल इश्तिराक को शिर्क की तारीफ कर रहे हैं, और इतनी प्यारी और इतनी जामे तारीफ है कि बंदा अगर इसे समझ ले तो वो समझ जाएगा मुकम्मल तौर पर, वाज़ह तौर पर कि शिर्क है क्या। अल इश्तिराक हुआ इत्बातु शरीक फिल उलूहियति बिमाना वाजिब वजूद कमा लिलमजूसी लिलमजूस औ बिमाना इस्तिहकाक अलइबादति कमा लिअब्दति अस्नाम लिअब्दति अस्नाम। इसका तर्जुमा यह है कि शिर्क अल्लाह तबारक व तआला की उलूहियत के अंदर किसी को शरीक करना है, किसी को शामिल करना है। अब उलूहियत क्या है? तो उलूहियत को यूं समझे कि किसी को अल्लाह तबारक व तआला के अलावा वाजिबुल वजूद मानना, अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और को वाजिबुल वजूद ठहराना, यानी ये कि इसका होना जरूरी है। जबकि आप देखें, आपका हमारा तुम्हारा किसी का वजूद जरूरी नहीं है। आज के 15 साल पहले जाए यहां से बच्चे गायब हो जाएंगे, आज के 20 साल पहले चले जाए तो कुछ और अफराद गायब हो जाएंगे, आज से 25 30 साल 50 साल 100 साल पहले चले जाए हमें से कोई भी नहीं रहेगा। हमारा वजूद जरूरी नहीं है, जब अल्लाह ने चाहा तब हुआ, उससे उसके चाहने से पहले हमारा कोई भी वजूद नहीं था। तो किसी और को इस तौर पर जानना कि ये हमेशा से है, हमेशा रहेगा, ये शिर्क है। हमेशा से है, हमेशा रहेगा, ये बात शिर्क है। दूसरी चीज ये इस्तेहकाक इबादत, यानी अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और को मुस्तहिक के इबादत करार देना, मुस्तहिक के इबादत ठहराना, यानी इबादत का हकदार अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और को मानना। तो अगर बंदा मानेगा तो वो मुशरिक हो जाएगा, इसलिए कि ये भी शिर्क है। इबादत का हक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का है, कोई और इबादत के लायक नहीं है। किसी की ये शान नहीं है कि कोई उसके जैसा हो, ला मिथल लहू ला मिसाल लहू, उसकी कोई मिसाल नहीं, उसका कोई जवाब नहीं। और अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर अक्ल भी शाहिद है, अक्ल भी दलालत करती है कि अगर जो अक्ल के घोड़े इस अकीदे के अंदर बढ़ाते हैं, अपनी दुरुस्त अक्ल को अगर वो इस्तेमाल करें तो रब के वजूद को पालेंगे, उसकी जात की मारिफत तो ये और बात है, मगर उसके वजूद को जरूर मान लेंगे कि है एक जात जो सारी कायनात को चला रही है। इसी जिन में हमारे इमाम इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के एक दहरिया से आपका मुनाज़रा हुआ। अब आप आखिर से आए और यहां पर वो वावेला कर रहा था कि मुसलमानों के इमाम है,
और अभी तक के आए नहीं, जब आए तो ताखीर का सबब पूछा। तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाही ताला अलैह ने उन्हें जवाब दिया कि मैं आ ही रहा था कि मैंने क्या देखा कि लोग खड़े हैं, बीच में दरिया है, पार मुझे करना है दरिया, मगर कोई जरिया नहीं है, कोई सालू सामान नहीं है। क्या देखता हूं कि दरख्त खुद ब खुद कटा और उस दरख्त के पतले तैयार हुए, वो आपस में जुड़े, एक कश्ती तैयार हो गई। उस कश्ती ने लोगों को अपने अंदर बिठाया और बिठाने के बाद में उस पार ले जाकर छोड़ा, मुझे इसलिए देर हो गई। जैसे ज़हरिया ने सुना तो सोचा कि मौका तो अच्छा है, मुसलमानों के इमाम हैं और बातें ऐसी, तो कहा कि मुनाज़रा तो अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर बाद में होगा, पहले ये बताओ कि भला दरख्त खुद कट सकता है, कश्ती खुद तैयार हो सकती है, कश्ती खुद चल सकती है, काटने वाला होगा, बनाने वाला होगा, चलाने वाला होगा, बैठाने वाला होगा। मेरे इमाम कहते हैं, यही तो मैं बताना चाहता हूं कि ये सारी कायनात बनी है, तैयार है, हम मौजूद है, निजाम चल रहा है, बरकरार है, बगैर किसी के चलाए निजाम कैसे चल सकता है, बगैर किसी के पैदा किए हमारा वजूद कैसे हो सकता है। मैं भी वही जात के बारे में बता रहा हूं कि वही वो जात है और वही अल्लाह जल्ल वाला है। तो अकली तौर पर भी अगर बंदा अल्लाह तबारक व तआला के वजूद को जानना चाहे तो समझ सकता है। और अरब के बदू भी ये समझते हैं, यानी देहाती जिन्हें कहते हैं, कि किसी के निशाने कदम को देख कर पता लगाते हैं कि यहां से कोई गुजरा है, तो जब निशाने कदम मौजूद है गुजरने वाला होगा। ये इतनी बड़ी कायनात है, चांद है, सूरज है, सितारे हैं, सब कुछ मौजूद है और ये सब चीख चीख कर अपने साने की खुली गवाही दे रहे हैं कि हमारे को बनाने वाला कोई है और वही अल्लाह तबारक व ताला है, वही अल्लाह तबारक व ताला है। और ये भूल जाएं कि वो जो गैर कहते हैं कि सिर्फ नाम का फर्क है, हम जो है तो फला कहते हैं, भगवान कहते हैं, अंका कहते हैं, धमका कहते हैं, ये सब बेकार की बात है। सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ वजल्ला है, उसका वजूद है, बाकी कोई अल्लाह तबारक व ताला के सिवा माबूद नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है, कोई उसका शरीक नहीं है। इसी तरह अब आगे एक बात समाप्त करें, दुरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मा'अल जूद वल करम व आलिहि किरामी व इब्निहि करीम व बारिक व सल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। हजरत अल्लामा तफ्तज़ानी अलैहि रहमा ने इस इबारत में फैसला कर दिया कि शिर्क की दो ही सूरतें हैं, शिर्क की दो ही सूरतें हैं, एक ये कि खुदा अज़्ज़ वजल के सिवा किसी को वाजिबुल वजूद माना जाए, अल्लाह ताला के अलावा किसी और को वाजिबुल वजूद माना जाए। और वाजिबुल वजूद का आसान सा माना मैंने आपको बता दिया कि जिसका होना जरूरी, ना होना हो ही नहीं सकता, और ये सिफत सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ वजल की है। इसी तरह आगे दूसरी बात ये कि खुदा के सिवा किसी को इबादत के लायक मान लेना, अगर उसके अलावा किसी को इबादत के लायक मानेगा बंदा तो मुशरिक हो जाएगा। अब कौन कौन सी चीजें शिर्क नहीं है उनके बारे में चंद बातें समाप्त करें। अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम, औलिया रहिमहुमुल्लाह को मोहब्बत से पुकारना, यानी या रसूल अल्लाह या गौथ कहना, ये भी शिर्क नहीं है। इसलिए कि कोई मुसलमान जब इन्हें पुकारता है तो वो उन्हें ये नहीं जानता कि ये हमेशा से है, बल्कि वो उन्हें अल्लाह का बंदा जानता है, ये जानता है कि जब जब से अल्लाह ने चाह तब से इनका वजूद है। एक चीज ये, और दूसरी चीज ये कि बुजुर्गों से मदद तलब करना, बुजुर्गों से मदद तलब करना, ये भी बेशुमार आयात व अहादीस से काम से साबित है, तो ये भी शिर्क नहीं है। बुजुर्गों के मजारों पर चादर फूल डालना, इसे भी बाल
जो हाल जो है तो वो कह देते हैं कि ये शिर्क है, ये भी शिर्क नहीं है। बल्कि अहादीस मुबारक से साबित है कि फूल वगैरह मजारात पर कब्र पर रखना ये हुजूर अलैहि सलाम की सुन्नत मुबारक से साबित है। फातिहा पढ़ना ये भी शिर्क नहीं है। बुजुर्गों को खुदा अज़्ज़ा वजल की बारगाह में वसीला बनाना ये भी शिर्क नहीं है। बल्कि कुरान पाक में खुद है कि वक्तबु इलैल वसीला, उसकी तरफ वसीला तलाश करो। तो जब कुरान पाक का खुद हुक्म है कि वसीला तलाश करो तो उन्हें वसीला बनाना शिर्क कैसे होगा। बुजुर्गों के मजारों के सामने मुराकबा करना ये भी शिर्क नहीं। मुराकबा कहते हैं कि बंदा साहिब मजार की बारगाह में हाजिर हो, हाजिर होने के बाद अपनी पूरी तवज्जो अपने रब हकीकी अज़्ज़ा वजल से लगा दे, ये है मुराकबा। बुजुर्गों के मजारों का अदब करना ये भी शिर्क नहीं है। बुजुर्गों के फातिहा के खानों और मिठाइयों को तबर्रुक समझकर खाना जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया भर में सारे मुसलमानों का दस्तूर तरीका है, हरगिज़ शिर्क नहीं। क्योंकि कोई मुसलमान भी अंबिया व औलिया और दूसरे बुजुर्गों यानी पीरों और इमामों और शहीदों को वाजिबुल वजूद या लायके इबादत नहीं जानता नहीं मानता, बल्कि तमाम मुसलमान उन बुजुर्गों को अल्लाह अज़्ज़ा वजल का बंदा मानकर उनकी तारीफ करते हैं, इज्जत करते हैं, ताकि अल्लाह ताला अपने महबूबों की तारीफ से खुश हो जाए। लिहाजा सुन्नियों के ये आमाल हरगिज शिर्क नहीं है। हाँ अलबत्ता जो जाहिल लोग कब्रों को सजदा अगर करते हैं, पहली चीज जो जानकार वो नहीं करते, मगर जो जानकर करते हैं तो यहाँ पर ये नहीं कहा जाएगा कि डायरेक्ट ये शिर्क है या शिर्क किया। इसलिए कि अगर कोई मुसलमान मजार पर अगर सजदा कर रहा है तो वो मुसलमान है, तो ऐसी सूरत के अंदर ये शिर्क नहीं होगा। इसलिए कि तालीमी सजदा करना ये हराम जरूर है, मगर इसके करने से बंदा मुशरिक नहीं होगा, गुनाहगार जरूर होगा, तौबा उसे जरूर करनी होगी। शरीयत मुहम्मदिया अला साहिब सलातु वस्सलाम के अंदर तालीमी सजदा जो है वो जायज नहीं है। और अगर वो माकूद समझकर सजदा करेगा या मुस्तहिक के इबादत जानकर या वाजिबुल वजूद जानकर सजदा करेगा तब वो मुशरिक होगा। और बुजुर्गों को पुकारना ये हरगिज़ शिर्क नहीं है। इसलिए कि हुज़ूर अली सलातु व तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा किसी जंगल में चला जाए और जंगल में उसे राह ना मिले तो ऐसी सूरत में आका करीम अली सलातु व तस्लीम ने हुक्म फरमाया, पहले तो ये बात को समाप्त करें कि हमारे आका अली सलाम सारी दुनिया से शिर्क को मिटाने के लिए आए, बुत परस्ती को खत्म करने के लिए आए, तो भला मेरे आका शिर्क की दावत देंगे? नाऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक, हरगिज़ ऐसा नहीं। अगर ऐसा ही होता तो आज जो अपने आप को मुसलमान कहने का दावा करते हैं वो भी फिर महफूज नहीं रहेंगे। मेरे आका अली सलात व तस्लीम ने यहां तक के फरमाया कि जब आप जंगल में चले गए, आपको रास्ता नहीं मिल रहा है, तो वहां पर पुकारो आईनूनी या इबादल्लाह, आईनूनी या इबादल्लाह, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। हुजूर अली सलात व तस्लीम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की ऐसी मखलूकात है जो तुम्हें नजर नहीं आती, जब तुम उन्हें मदद के लिए पुकारोगे वो फौरन तुम्हारी मदद के लिए हाजिर हो जाएंगे, वो फौरन तुम्हारी मदद के लिए हाजिर हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। बल अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली दम्मिन व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।